सकते हैं कि इस वक्त बिल्कुल एक बार फिर से अलार्म बजना शुरू हो गया और एक बार फिर से डर का माहौल पैदा हो रहा है और सभी को दौड़ते हुए आपको नजर आएगा कि किसी भी वक्त कहीं पे रॉकेट पड़ सकता है। इस वक्त आप देख सकते हैं कि सभी लेटे हुए दीवारों के पीछे इस समय छुपे हुए, इस समय हालत बहुत ही नाजुक यहाँ बताई जाती है। आप देख सकते हैं जो भी कोई शख्स है, चाहे सुरक्षाकर्मी है या चाहे कोई इजराइल की फोर्सेस का है या बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड का, आप देख सकते हैं सभी इस समय जमीन पे लेटे हुए हैं कि थोड़ी देर पहले यहाँ पे रॉकेट फटा था 5 मिनट पहले और एक बार फिर से सायरन की आवाज सुनाई दे रही है। इसका मतलब कि लगातार हमास यहाँ पे टारगेट करने की कोशिश कर रहा है। देखिए इस समय उठने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि ये यहाँ पे रूटीन बन गया है कि कभी अटैक करते हैं लगातार। यहाँ से आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा रॉकेट दागे जा रहे हैं। यहाँ पे सिचुएशन बहुत ही गंभीर बनी हुई है। रॉकेट मारने में कोई भी कमी नज़र नहीं आ रही है। हर दिन बाल बाल हमारी जान बचती है, जान जोखिम में डालकर हम चाहते हैं कि अपने व्यूवर्स को हर दिन हर पल हम खबर के अपडेट देते रहे। थर्राती हुई इस इजराइल की धरती से उनको हर अपडेट वॉर जोन से मिलता रहे। आप देख सकते हैं किस तरीके से हमारे साथ सभी यहाँ पे लेट गए थे। सचिन रावत के साथ प्रदीप दत्ता, टाइम्स नाउ भारत के लिए।